फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं। और हम आज बात करेंगे ग्रीस, घुटनों से ग्रीस कम हो जाना, ऑयल कम हो जाना, घुटनों से कट कट की आवाज़ आना। तो इस तरह की अगर आपको समस्याएं हैं तो आपके लिए ये रेमेडी बहुत ही कामगार है। तो मैंने ये ऑयल बना के रखा हुआ है मेथी, लहसुन और अजवाइन के ऑयल से। तो लहसुन बहुत ही अच्छा काम करता है, घुटनों में कट कट की जो आवाज़ आती है, ग्रीस कम हो जाता है, इसमें जो पानी जमा हो जाता है, गंदगी जमा हो जाती है घुटनों में, इसी से ये प्रॉब्लम होती है। तो इस तरह की अगर आपको समस्या है तो आप इस रेमेडी ज़रूर बनाएं। अच्छा, सरसों का ऑयल लीजिए। इस तरह से सरसों के ऑयल में मेथी, लहसुन और अजवाइन को अच्छे से मिक्स करके भिगो के रखिए ओवरनाइट, और सुबह उसे अच्छे से गर्म करके ऑयल के साथ में फ्राई करके अच्छे से उस ऑयल को तैयार करिए। और उस ऑयल को आप सुबह सुबह खाली उठते से ही कुछ ना करें, और अपने घुटनों में जब चलते ना बने तो उसे आप सुबह सुबह बिल्कुल मसाज करें, तो आपके पैरों में बहुत सारा आराम मिलेगा। बहुत ही अच्छा फ़ायदा है इसका। तो सबसे पहले तो ये जानना जरूरी है कि किन कारणों से आपके घुटने में दर्द ग्रीस कम होता है। सबसे पहला कारण, सबसे पहला मेजर कारण है हमारी ही बढ़ती हुई उम्र। जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है वैसे वैसे हमारे जोड़ों के अंदर जो ग्रीस है वो कम होता जाता है। और इसी वजह से आपने देखा ना, बुजुर्गों के अंदर जोड़ों की समस्या ज़्यादा पाई जाती है, क्योंकि ये बढ़ती उम्र में मेन कारण होता है। और दूसरा कारण है ऑर्थराइड्स, एक तरह से गठिया। इससे जो फ्लूइड है, साइड है, चिकनाई है, ग्रीस है, वो कम हो जाता है। उससे भी ये समस्या होती है, जोड़ों में दर्द, समस्या, सूजन वगैरह की समस्या होने लगती है। जो लोग बहुत ज़्यादा बैठने का काम करते हैं ना, उन्हें भी ये समस्या हो जाती है। आराम से ज़्यादा करते हैं तो उन्हें भी ये समस्या होती है। इस तरह की अगर समस्या है तो आपको बस ये मेथी लहसुन का ऑयल बनाइए और फिर मसाज कीजिए, बहुत ही रिलीफ मिलेगा। घरेलू नुस्खा है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि इसको सभी लोगों को इसका बेनिफिट्स फ़ायदा मिल सके। थैंक्स, इजी होम आइडिया से मैं थैंक्स।